अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, AR मोबाइल रिपेयरिंग लैब में खुश आमदीद। ये तो दोस्तों ये है मोबाइल क्यू मोबाइल मिनी। तो इसको चार्जिंग नहीं कर रहा है, इसको जैक का मसला है। तो जल्दी से हम इसको पहले खोल लेते हैं। जी तो अभी जैक मोबाइल को खोल लिया है। तो अभी इसका जो है ना जैक को उतारते हैं पहले वाला और फिर नया लगाएंगे। अभी ये जल्दी जल्दी से उतार लेते हैं। जी तो दोस्तों अब हमने ये जैक उतार लिया है और इसके ऊपर अब ना नया जैक लगाते हैं। इसकी सोल्डिंग वगैरह करके ना पॉइंट सही बना के वाश करके फिर इसके ऊपर नया जैक लगाएंगे। जी तो आप इसके ऊपर करेंगे सोल्डरिंग। जी ये अगर आपके पास ये वाली सोल्डरिंग पिक नहीं है तो आप हमसे ऑनलाइन मंगवा भी सकते हैं। तो अब ये जो है ना पॉइंट बन गए हैं, ठीक है। तो आप इसके ऊपर जो है ना अच्छे से बनाने हैं ताकि जैक जो है ना वो बेहतर तरीके से लगे। जी तो आप इस बोर्ड को ये हीट देंगे और ताकि ये गर्म हो जाए और फिर इसके ऊपर जैक लगाएंगे। हीट एक जगह पर नहीं रखनी, हीट को हिलाते रहना है। तो फिर ऐसे ना हो कि एक जगह पर रखें और बोर्ड ही जल जाए। जी तो ये देखें आप, ये हमारा चार्जिंग जैक सक्सेसफुली लग गया है। तो अभी इसको थोड़े से पक्का करेंगे। जी तो दोस्तों अब हमारा सक्सेसफुली जो है ना बोर्ड लग गया। अब इसको चार्जिंग लगाएंगे लीड और फिर चेक करेंगे मीटर से कि ये कितने वोल्ट दे रहा है। जी तो अब माइनस वाले को ग्राउंड करेंगे और प्लस वाली जो है ना वो चेक करेंगे बैटरी कनेक्टर से और चार्जिंग वाले पॉइंट से। जी तो दोस्तों ये देखें, ये प्लस वाले पॉइंट पर 5 वोल्ट आ रहे हैं। ये देखें तो ये बैटरी कनेक्टर पर भी 4 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी इसको चार्जिंग जो है ना वो लगाते हैं बंद करके। जी तो देखें दोस्तों, अब हमारा मोबाइल जो है ना चार्ज कर रहा है, ठीक है। तो अब जो है ना थोड़ी देर तक ये बैटरी शो करेगा। वो देखें बैटरी शो कर रही हो रही है बैटरी चार्ज। और अभी आपको मैं एम्पेयर दिखाता हूँ। वो एम्पेयर 0.50 ले रहा है। जी तो ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।